हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज अपना शो है, सेकंड लास्ट शो, इस टूर का सेकंड लास्ट शो है। एलए के अंदर हम लोग पहुंच गए हैं और ये इतना खूबसूरत वेन्यू है, बहुत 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 खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत एंड बहुत बड़ा है। बहुत मज़ा आने वाला है। पूरे टूर में हमने इतना एंजॉय किया। अभी साउंड चेक चल रहा है तो हम लोग अभी चेक कर रहे हैं अपने इंस्ट्रूमेंट्स और जस्ट अभी हम लोग यहाँ पे पहुँचे हैं। अभी फिर साउंड चेक चलेगा। तो आज का ये पूरा शो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, कैसे कैसे क्या क्या होता है। सो मैं बैक कैमरा करता हूँ एंड आपको दिखाता हूँ। हाउ आर यू? आज सेकंड लास्ट शो है अपने टूर का। कैसा लग रहा है पूरा आपको? बुरा लग रहा है। हाँ, मुझे नहीं जाना। नहीं जाना घर, इधर शोज करने। बहुत प्यारा घर वेन्यू तो जाना है पर अभी कुछ ये धुआं सा छोड़ा है इन लोगों ने। ये धुआं सा क्यों छोड़ते हैं? ताकि वो अच्छा फील और अच्छा लुक आए। सो देखिए गाइस, ये साउंड चेक चालू है अपने सूरज जी और ये है हमारे मुक्कू भाई। हेलो भाजी, सेकंड लास्ट शो है यार, पूरा टूर खत्म हो गया। बहुत अच्छा स्टेज है, बहुत ही कमाल का स्पेस है यहाँ। दादा क्या हाल है? सेकंड लास्ट शो है यार। बहुत मजा आ रहा है। अभी चले जाएंगे घर को। हाँ, 4-5 दिन में। वो सामने सब आर्टिस्ट लोगों के लिए खाने वाने का स्टेज के पीछे सारे अरेंजमेंट्स हैं। Welcome to LA, Danish. थैंक यू सर। Mihir Gandhi, I'm part of the stage paint team. अरे वाह वाह वाह, Mihir Gandhi सुपर from सर, LA. बहुत कमाल वेन्यू। Congratulations to you. थैंक यू सर, थैंक So यू। happy we were there in India last July. So we saw the finale and everything on TV and we saw it. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। चाहे मैं कुछ ना करूं। तो दोस्तों, ये अभी हम पहुंचे हैं यहाँ पर। उसके बाद मैं आपको लेके जाऊंगा अंदर ग्रीन रूम में, या ये वेन्यू से कैसे हम रेडी होते हैं, स्टेज पर आते हैं तो पूरा दिखाऊंगा। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, प्लीज सब्सक्राइब करें एंड थैंक यू फॉर 1 मिलियन फैमिली। थैंक यू सो मच गाइस। और मेरे व्लॉग्स वाले चैनल को भी